नमस्कार, पेन वाजपेयी अपने YouTube चैनल मैं पेन वाजपेयी पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। थंबनेल से देख के आपको पता चल गया होगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक पे डिस्कशन करने वाले हैं। जी हाँ, जो भी बच्चे SSC CHSL 2018 का टाइपिंग देने वाले हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं जो कि आपके दिमाग में उठ रहे हैं। क्योंकि आपका इस बार, जैसा कि आपको भी पता होगा कि इस बार आपका जो टाइपिंग है वो ऑनलाइन मोड में होने वाला है, तो इससे कई बच्चों के दिमाग में बहुत ज़्यादा डाउट है। तो उन सारे डाउट के जो भी आपके अंदर क्वेश्चन है उनका आज के इस वीडियो में हम लोग आंसर देने वाले हैं। स्पेशली जो क्वेश्चन हम लोग आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो ये है कि आपका सबसे पहला क्वेश्चन है कि स्पेस काउंट होगा या नहीं होगा। इसके अलावा कई और डाउट है, जैसे बैक स्पेस काम करेगा या नहीं काम करेगा, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो ये है कि वर्ड आपका हाईलाइट होगा या नहीं होगा। जब आप ऑनलाइन टाइपिंग करेंगे तो वहाँ पे जो आपने मैटर टाइप कर दिया है वो हाईलाइट होगा या नहीं होगा, उस पर हम लोग बात करेंगे। उसके बाद कि स्ट्रोक्स आपको कितने मिलेंगे, चूंकि आपका ऑनलाइन होने वाला है तो इसके बारे में भी कई स्टूडेंट को डाउट है, तो इस क्वेश्चन को भी यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद टोटल टाइम आपको कितना मिलेगा, और उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि इसमें डाउट बना हुआ है, इसके डाउट को मैं क्लियर कर चुका हूँ, लेकिन फिर भी मैंने इस क्वेश्चन को ले लिया है ताकि जो डाउट है वो मैं आपका दूर कर सकूँ कि टाइपिंग और डिग्री आपका साथ साथ होगा या अलग अलग होगा। तो ये तमाम क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ ये शेयर करनी है कि जो भी बच्चे SSC CHSL 2018 की टाइपिंग देने वाले हैं उनके लिए, जैसा कि मैंने पहले भी कई वीडियोस में बताया है कि आपके लिए जो प्रीवियस टाइपिंग के पैसेज हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस टाइपिंग के पैसेज आपको 100% करके जाने, उससे आपको बहुत ही बेनिफिट होगा, क्योंकि उससे आपको एक पैटर्न आपका पता चलेगा और ये पता चलेगा कि किस लेवल का वहाँ पे आपका पैसेज आता है। भी अभी तक SSC CHSL के एग्जाम हुए हैं, जो भी टाइपिंग हुआ है उनमें जो टाइपिंग पैसेज आपके आए हैं उनको तो आपको जरूर करके जाना है, उससे आपको बहुत ही बेनिफिट मिलेगा। तो अगर आप चाहते हैं कि SSC CHSL के सारे जो भी अभी तक आपके एग्जाम हुए उनमें जो टाइपिंग के पैसेज आए हैं वो अगर आप करना चाहते हैं तो उनको आप परचेज कर सकते हैं। मैंने एक जगह पे सारे जो आपके पैसेज हैं उनको कलेक्ट कर दिया है, और मैंने टोटल आपको 27 पैसेज जो हैं वो एक PDF इसकी बना दी है। अगर आप चाहते हैं इस PDF को परचेज करना तो 6307185699 इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप करना है, कॉल नहीं करनी है, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और इन पैसेज को आपको जरूर करना है। मैं सभी स्टूडेंट को पर्सनली ये रिकमेंड करता हूँ कि आप लोगों को प्रीवियस जो कंटेंट है उसे जरूर देख के जाना है, जरूर टाइप करके जाना है, उससे आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। तो इसकी कोई कॉस्ट बहुत ज़्यादा नहीं है, हर एक स्टूडेंट इसे अफोर्ड कर सकता है। तो मेरी पर्सनली आप सभी से सलाह है कि 6307185699 इस नंबर पे आप व्हाट्सएप करिए और इन पैसेज को आप जरूर प्रैक्टिस करके जाइए। तो ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि आपको क्या करना है। सभी स्टूडेंट इस कंटेंट को जरूर टाइप करके जाएंगे, इससे उन्हें बहुत ही बेनिफिट मिलेगा। अब हम बात करते हैं अपने जो भी हमारे टॉपिक है, जो क्वेश्चन है उन पे हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि स्पेस आपका काउंट होगा या नहीं होगा। तो जैसा कि आपको पता है कि जब इससे पहले आप ऑफलाइन मोड में टाइपिंग देते थे तो वहाँ पे आपका स्पेस काउंट होता था। तो ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपका स्पेस काउंट नहीं होगा, 100% आपका स्पेस काउंट होगा। स्पेस को भी वहाँ पे काउंट किया जाएगा, जो टोटल स्ट्रोक्स आप मारेंगे वो वहाँ पे स्पेस भी उनमें इंक्लूडेड होगा। तो इस क्वेश्चन का आपको आंसर मिल गया होगा कि स्पेस आपका काउंट करेगा या नहीं करेगा। दूसरा क्वेश्चन आपके दिमाग में ये है कि सर बैक स्पेस काम करेगा या नहीं करेगा, या अदर कीज जो है वो काम करती हैं या नहीं करती हैं। तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता देना चाहता हूँ कि जब आपका हार्ड कॉपी पे इससे पहले होता था तो वहाँ पे भी पूरा आपका कीबोर्ड ओपन होता है, आप कुछ भी उसमें कर सकते हैं। जो आपके पास टाइम ड्यूरेशन मिलता है, जो 10 मिनट का टाइम आपको मिलता है, उसमें आप कुछ भी कर सकते हैं। उससे SSC को कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे आप बैक स्पेस दबाएं, कुछ भी करें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ऐसा यहाँ पे भी होगा ऑनलाइन मोड में जब आपका टाइपिंग हो रहा है, तो यहाँ भी ऐसा नहीं है कि कोई भी कीज काम नहीं करेगी, सारा का सारा कीबोर्ड आपका ओपन होगा, आप कुछ भी कर सकते हैं। बैक स्पेस दबाना चाहते हैं बैक स्पेस दबा सकते हैं, जो कुछ आप करना चाहते हैं वो कर सकते हैं उतने टाइम ड्यूरेशन के अंदर। तो इन सारे क्वेश्चन का आपको आंसर मिल गया होगा। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की कि वर्ड आपका हाईलाइट होगा या नहीं होगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है इस बार, क्योंकि आपका ऑनलाइन मोड में टाइपिंग होने वाला है।
तो अगर वर्ड हाईलाइट हो जाएगा तब तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, क्योंकि स्टूडेंट जैसे मान लेते हैं कि अगर आप टाइपिंग कर रहे हैं तो अगर वर्ड हाईलाइट होगा तो उसमें क्या है कि फिर उतनी टेंशन नहीं रहती है, आपको पता चलता रहता है कि हाँ इतना मैटर में टाइप कर लिया है। तो यार यहाँ पे दो चांसेस हो सकते हैं, आपका हाईलाइट भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। फिलहाल मेरे हिसाब से आप मेरी एक राय मानिए, आप ये सोच के चलिए कि नहीं हाईलाइट होगा, और अगर हो जाता है तब तो अच्छी बात है, लेकिन आप टाइपिंग जो करें वो इसी हिसाब से करें कि वर्ड आपका हाईलाइट नहीं होगा। अगर इस तरीके से आप टाइपिंग की प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ पे आपको बेनिफिट मिलेगा, और इसी हिसाब से आप अपना करके जाइए। अगर हाईलाइट होगा तो उससे आपको बेनिफिट ही मिलेगा, आपका लॉस किसी भी कीमत पे नहीं होगा। तो इसका अभी एग्जैक्ट आंसर नहीं दिया जा सकता है, क्योंकि आपका पहली बार ऑनलाइन मोड में टाइपिंग हो रहा है। अब मान लेते हैं अगर कई बार इससे पहले भी हो रहा होता तो बताया जा सकता था कि क्या चीज़ें होंगी, लेकिन चूंकि नया पैटर्न आने वाला है तो उसमें क्लियर कट बताया नहीं जा सकता कि कैसा क्या होगा। तो वर्ड आपका हाईलाइट होगा या नहीं होगा, इस क्वेश्चन का आपको आंसर मिल गया होगा। आपको क्या करना है, आपको अपनी प्रैक्टिस इस तरीके से करनी है ताकि इसकी टेंशन आपको नहीं होनी चाहिए। आप ये मान के चलिए कि वहाँ पे वर्ड आपका हाईलाइट नहीं होगा, उस हिसाब से आप प्रैक्टिस करिए। अगर हाईलाइट हो जाता है तो सो फार सो गुड हो जाएगा आपके लिए। अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे कि की स्ट्रोक्स कितने होंगे। जैसा कि आपको पता है कि एसएससी सीएचएसएल स्पेशली आपका जो एलडीसी के लिए और जेएसए पीए और एसए के लिए जो बच्चे क्वालिफाई होते हैं उनको 1750 की डिप्रेशन मारने होते हैं 10 मिनट के अंदर। 10 मिनट के अंदर आपको 1750 की डिप्रेशन मारने होते हैं। और एसएससी सीएचएसएल 2015-16 या उससे पहले जो आपके एग्जाम होते थे तो उसमें आपके जो पैसेज आपको मिलता था, जो आपको कंटेंट मिलता था, उसमें 1750 ही दिए होते थे। लेकिन 2017 में एसएससी ने क्या किया कि अलग अलग दिए, किसी को 1750 दिए, किसी को 1800 दिए, किसी को 1900 दिए, किसी को 2000, किसी को 2050, मैक्सिमम 2100 तक आपको डिप्रेशन दिए गए। तो यहाँ भी यही संभावना बनेगी कि आपको 2100 से 2200 स्ट्रोक दिए जा सकते हैं। लेकिन आपका अगर मान लेते हैं 1750 दिया, अगर आप 1800 कर लेते हैं, उसके बाद अगर आगे आप नहीं करते हैं तो कोई उससे दिक्कत नहीं होगी। आप 1800 करने के बाद अपना दोबारा उसे रिपीट करके देख लीजिए कि कहीं पे कोई गलती नहीं हुई है। तो बस आपको पूरा कंटेंट टाइप नहीं करना है, ये भी आपको आंसर मिल गया होगा कि पूरा कंटेंट टाइप करना है या नहीं करना है। वहाँ पे आपको स्ट्रोक सामने लिखे रहेंगे कितने स्ट्रोक आप कर चुके हैं। तो 1750 ही आपको करने हैं, लेकिन मेरी आपको राय है कि आप 1800 तक करिए और उसके बाद अपना मैच कर लीजिए कि कोई गलती वगैरह तो नहीं, उसे रिपीट कर लीजिए पैसेज को। अब यहाँ पे एक डाउट और भी बच्चों के दिमाग में आता है कि अगर हम 1750 ही टाइप करें तो क्या हम डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। ऐसा नहीं है, अगर आपने अच्छी एक्यूरेसी के साथ 1750 टाइप किए हैं तब भी आप क्वालिफाई होंगे। और उसके अलावा अगर 1750 भी आप नहीं कर पाते हैं, मान लेते हैं एक लाइन आपकी मिस हो जाती है, तब भी आप क्वालिफाई कर जाएंगे टाइपिंग को, क्योंकि अगर आपकी एरर जो है वो 0% की है, बहुत ही मिनिमम है। क्योंकि आपको पता होगा कि कैटेगरी वाइज जो है आपको छूट भी मिलती है। यूआर कैटेगरी के लिए 5% और जो अदर कैटेगरी है उनके लिए 7% आपको रिलैक्स मिलता है टाइपिंग में। तो अगर आप 1750 से कम भी टाइप कर पाते हैं तो अगर आपने एक्यूरेसी आपकी सही है तब भी आप टाइपिंग को क्वालिफाई कर जाएंगे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप कम टाइप करेंगे। मेरी आपको सलाह है कि आप 1800 तक वर्ड आप स्ट्रोक जो है वो टाइप करिए। उसके बाद अपना अगर आपके पास टाइम बचता है तो उससे दोबारा जो पैसेज है उसको आप चेक कर लीजिए एक बार कि उसमें गलती वगैरह तो नहीं हुई है। तो ये आपको क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि स्ट्रोक कितने मिलेंगे और टोटल टाइम कितना होगा, इसका भी आंसर यहाँ पे मिल गया होगा आपको कि जो टोटल टाइम मिलेगा आपको वो 10 मिनट का मिलेगा। तो 10 मिनट का टाइम मिलेगा। टोटल स्ट्रोक कितने मारने, 1750। एसएससी आपको 2100, 2150 या 2200 तक स्ट्रोक दे सकता है। वो डिपेंड करता है कि किस तरीके से एसएससी जो है अपना कंटेंट आपको देगा। लेकिन आपको अपने दिमाग में क्या रखना है, आपको सिर्फ 1800 अपना टारगेट बनाना है। 1800 के बाद अपना अगर आपके पास टाइम बचता है तो उसे आप चेक कर लीजिए। बाकी आप ज़्यादा टाइप करने की कोशिश मत करिए। ऐसा नहीं कि पूरा आपको पैसेज जो दिया है वो टाइप करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब हम बढ़ते हैं अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि बहुत ही इस समय एक र्यूमर फैल रही है कि टाइपिंग और डेवी आपका एक साथ होगा या नहीं होगा। कुछ स्टूडेंट आरटीआई का दिखा रहे हैं स्क्रीनशॉट कि वहाँ पे टाइपिंग और डीबी आपका एक साथ होगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। टाइपिंग और डीबी आपका एक साथ नहीं होगा, अलग अलग होगा।
तो इसके लिए आपको टेंशन नहीं लेनी है। मैंने रीज़न भी बताया कि क्यों ऐसा नहीं हो सकता, प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो इसमें आप कोई भी डाउट मत रखिए। आपका टाइपिंग और डीबी जो है वो अलग अलग होगा। पहले आपका टाइपिंग होगा, उसके बाद टाइपिंग का रिजल्ट आएगा। जो बच्चे टाइपिंग में क्वालिफाई होंगे फिर उनका उसके आफ्टर जो है वो डीबी होगा। तो उम्मीद है ये सारे क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो में मिल गया होगा। फिर से मैं एक बार आपको याद दिला देता हूं कि अगर आपने अभी तक एसएससी सीएचएसएल के सारे प्रीवियस पैसेज को टाइप नहीं किया है तो ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है टाइप करना। इससे आपको बहुत ही बेनिफिट मिलेगा। अगर आप चाहते हैं एसएससी सीएचएसएल के सारे प्रीवियस जो टाइपिंग के पैसेज हैं वो एक साथ आपको मिल जाए तो आपको क्या करना है, इस नंबर पे 6307185699 इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप करना है और आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग मिल जाएगी। तो उम्मीद है कि आज के इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन हम लोगों ने लिए उनका आंसर आपको बहुत अच्छे तरीके से मिल गया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे अपने तक सीमित ना रखें, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के बीच में शेयर करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।